IC24 न्यूज चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें और सबसे पहले हमारी न्यूज प्राप्त करें। इस आफत की बारिश को रोकने के लिए पूरे प्रदेश में अलग अलग प्रकार से टूने टोटके एवं जतन किए जा रहे हैं। इसी जतन में शाजापुर जिले के कालीसिंध गांव में ग्रामीणों ने एक जिंदा व्यक्ति की शव यात्रा निकाली। आपको बता दें कि वर्षा काल में समय पर बारिश नहीं हुई थी। लोगों में पेयजल के लिए भी त्राही मची हुई थी। उस दौरान लोगों ने इंद्रदेव को मनाने के लिए काफी जतन किए थे, जिसमें जिंदा व्यक्ति की शव यात्रा के साथ साथ गांव के बाहर खाना बनाकर सभी ग्रामीणों ने एकजुट होकर खाना खाया था। वहीं कई प्रकार के नए टोटके इंद्रदेव को मनाने के लिए किए गए थे, तब जाकर बारिश का आगाज हुआ था। लेकिन इस बारिश में इस कदर बरसी कि जनजीवन पूरी तरह से अस्त व्यस्त कर दिया। जहां देखो वहां पानी ही पानी, जिसे देखते हुए ग्रामीणों ने एक नए प्रकार का एक और टोटका आजमाने का निर्णय लिया। शाजापुर जिले के कालीसिंध गांव के ग्रामीणों ने एक जिंदा व्यक्ति को सॉसेज पर बैठाकर उसकी शव यात्रा निकाली और उनका कहना है कि जिस तरह शव यात्रा निकालने से बारिश हुई थी, उसी तरह इस यात्रा से बारिश रुकेगी। शाजापुर से संवाददाता हरीश कुशवाहा की रिपोर्ट।